हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल गवर्नमेंट जॉब अचीवर्स में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे कि आरआरबी एनटीपीसी का टाइपिंग का इवैल्यूएशन कैसे होता है। ये कॉपी मैंने आरटीआई करके मंगाया है, 2019 वाले एनटीपीसी का है। इस कॉपी में जो दिखाई दे रहा है तो ये जो कॉपी है CEN 01/2019 एनटीपीसी का है। ये कॉपी टाइपिंग स्किल टेस्ट का है। आज हम लोग देखेंगे कि टाइपिंग का जो स्किल का जो टेस्ट हुआ था 2019 एनटीपीसी में, उसका इवैल्यूएशन कैसे हुआ था। इसमें जो ब्लू मार्क्स का जो है वो जो कॉपी है, ये ब्लू मार्क्स वाले ये जो है हाफ मिस्टेक का है, और जो रेड मार्क्स वाले है वो फुल मिस्टेक का है, ये वाले। तो जो इस कॉपी में जो दिया गया है, ये जो कैंडिडेट के द्वारा जो टाइप हुआ था वो कॉपी है। तो कैंडिडेट के द्वारा टाइप हुआ, यहाँ पे हम लोग एक मिस्टेक दे सकते हैं कि ये द मिस्टेक है। द में क्या मिस्टेक हुआ है कि स्पेस छूट गया है इसमें। ये जो है टाइम था, यहाँ पे टाइम के जगह पे ये क्या हो गया, फुल मिस्टेक हो गया, क्योंकि वो वर्ड मिस्टेक है। वर्ड मिस्टेक को हम लोग किस मिस्टेक में, फुल मिस्टेक में काउंट करेंगे। इस तरह से इसमें पोल्यूशन में जो ये जो पी होना चाहिए स्मॉल होना चाहिए, कैपिटल होना चाहिए, लेकिन क्या हो गया है स्मॉल हो गया है, इसलिए हाफ मिस्टेक में जाएगा। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि इफेक्ट जो है ये भी गलत टाइप हुआ है, एनिमल ये गलत टाइप हुआ है, एंड ये भी गलत टाइप हुआ है। हाई, यहाँ पे हाई होना चाहिए था, ये गलत टाइप हुआ है। ऑफ के बीच में क्या हुआ, स्पेस ज़्यादा लगे, इसलिए क्या है हाफ मिस्टेक है। यहाँ पे स्पॉइल्स होना चाहिए था, ये वर्ड मिस्टेक होगा, ये फुल मिस्टेक में जाएगा। ये द होना चाहिए, या वर्ड क्या हो गया है एक दूसरे की जगह पर इंटरचेंज हो गया है, इसलिए भी क्या होगा फुल मिस्टेक में जाएगा। यहाँ पे पूरी तरह से अलग का वर्ड टाइप हो गया, ये भी फुल मिस्टेक में ही जाएगा। यहाँ एनिमल्स है, ये भी गलत टाइप हुआ है, वर्ड गलत टाइप हुआ है। ये मेटल्स के बीच में क्या हुआ स्पेस आ गया है, ये क्या होगा हाफ मिस्टेक होगा। और यहाँ पे फुल मिस्टेक में आ गया, ये मेटल्स क्या होगा हाफ मिस्टेक होगा, क्योंकि मेटल्स के बीच में क्या होना गया स्पेस आ गया है। यहाँ पे कॉज है, क्या होगा इसके बीच में भी स्पेस आ गया है, तो ये हाफ मिस्टेक हो जाएगा। यहाँ पे एक हम लोग देखते हैं, ये जो मिस्टेक है सरफेस में, इस सरफेस में का आर छूट गया, इसलिए क्या चीज़ में फुल मिस्टेक में गिनती होगा। ये यहाँ पे लॉन्ग है, लॉन्ग होना चाहिए था एल, इसमें से छूट गया है, ये भी क्या होगा एक फुल मिस्टेक होगा। आगे हम लोग देखते हैं इसका, यह जो है कॉपी एक आरटीआई से मंगाया हुआ कॉपी है, जो कि कैंडिडेट के द्वारा जो टाइप किया हुआ था वही कॉपी है। ये जो आपका है लीड में क्या हुआ एस एक्स्ट्रा आ गया है, तो ये भी क्या चीज़ होगा फुल मिस्टेक में गिनती होगा। नंबर में हम लोग देखते हैं, तो नंबर में क्या है आर, और इसके बीच में क्या आ गया स्पेस आ गया, एक किस में जाएगा हाफ मिस्टेक में जाएगा। यहाँ पे एक नेशन होना चाहिए था, ये भी फुल मिस्टेक में जाएगा, क्योंकि टी इसमें से छूट गया है। यहाँ पे इफ होना चाहिए था, तो ID लिखा गया है, डी लिखा गया एफ की जगह पर, इसलिए ये भी क्या जाएगा फुल मिस्टेक में जाएगा। यहाँ पे स्टेप्स आर होना चाहिए था, आर में इसमें छूट गया है, ये भी फुल मिस्टेक में जाएगा। यहाँ पे वर्ल्ड में क्या हुआ है कि वर्ड इंटरचेंज हो गया है, ये फुल मिस्टेक में जाएगा। यहाँ पे आर है, आर के बीच में स्पेस आ गया है, इसलिए ये क्या जाएगा हाफ मिस्टेक में जाएगा। यहाँ पे एक्स्ट्रा वर्ड आ गया है, ये भी फुल मिस्टेक में जाएगा। यहाँ पे होना चाहिए था हाई, इसके बीच में भी एक गलत वर्ड टाइप हुआ, इसलिए क्या चीज़ में जाएगा फुल मिस्टेक में जाएगा। यहाँ पे पोल्यूशन इज फाउंड इन एयर था, यहाँ पे तो इन के जगह पे क्या हो गया इज, इसलिए क्या होगा फुल मिस्टेक होगा। ये भी इन के जगह पे क्या आ गया है इज आ गया, इसलिए फुल मिस्टेक होगा। यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि जो एंड है, यहाँ पे एंड के बीच में क्या आ गया है स्पेस आ गया है, ये क्या होगा हाफ मिस्टेक होगा। ठीक है, यहाँ पे सोर्स है, मेजर सोर्स, यहाँ पे भी फुल मिस्टेक में आ जाएगा ये भी, क्योंकि इसमें कुछ वर्ड छूट गया है। बाकी हम लोग देखते हैं इसमें का। अब इसका जो इवैल्यूएशन हम लोग करेंगे, तो इसमें क्या होगा कि देखते हैं हम लोग, इसमें अगर फुल मिस्टेक हम लोग देखें तो ये है एक हो जाएगा, ये 2 3, और आगे भी है इसका फुल मिस्टेक, एक ये हो गया 4, एक ये हो गया 5, एक ये हो गया 6 7 8 9 10 11 11
क्या हो गया 12, 13, 14, 15, 16 हो गया यहाँ तक। उसके बाद क्या होगा आपका 16 के बाद ये हो गया आपका 17, ये हो गया आपका 18, 19, 20, एक और होगा इस बीच में 21 टोटल है। एक यहाँ पे हो गया 21। तो फुल मिस्टेक जो इन्होंने किया था वो कितना किया था 21 किया था, और जो हाफ मिस्टेक इसमें था टोटल कितना था 7 था। हाफ मिस्टेक 7 था, फुल मिस्टेक 21 था। तो टोटल कितना मिस्टेक हो गया इनका, इस जो कैंडिडेट के द्वारा किया गया टोटल मिस्टेक जो हो गया 24.5 हो गया, क्योंकि ये जो है हाफ मिस्टेक जो गिना जाएगा इसको 7/2 करके होगा। ये कितना होगा 3.5 होगा। कितना होगा 3.5। तो टोटल जो मिस्टेक होगा वो 24.5 होगा। अब इसको देखेंगे कि ये जो कैंडिडेट था, ये कैंडिडेट पास था या फेल था। इसका इवैल्यूएशन कैसे करेंगे हम लोग। तो ये जो टोटल टाइप वर्ड है ये 1900 की वर्ड है। कितना है 1900। तो 1900 की वर्ड से कितना का स्पीड इसका अगर हम लोग देखें तो स्पीड कितना हो जाएगा 38 का स्पीड हो जाएगा। क्या हो जाएगा स्पीड 38 इसका स्पीड हो गया। अभी हम लोग देखते हैं अगर 38 इसका स्पीड हो गया तो क्या होगा इसमें इनका जो माप होगा वो 19 वर्ड तो ऐसे माप होगा 5% तक। माप इसमें कितना है 5% है, तो 19 वर्ड ऐसे माप होगा। अच्छा, हम लोग को पास करने के लिए किसी भी कैंडिडेट को स्पीड कितना आना चाहिए 30 आना चाहिए। कितना आना चाहिए 30। तो 30 से कितना ज़्यादा स्पीड है तो +8 है। कितना है +8। तो इसका 8 इस और माप हो सकता है। इसका कितना माप और होगा 8। तो 19 + 8 टोटल कितना माप इसका होगा 27 होगा। अब 8 माप क्यों होगा इसका रीज़न ये है कि जो ये 8 है ये एक नंबर पर जैसे हम लोग 19 से ज़्यादा गलती करेंगे, हम लोग का माप कितना है 5%। 5% के हिसाब से कितना हो 19। तो जैसे हम लोग 19 से ज़्यादा गलती करते हैं तो उसमें क्या होता है कि आपने जितना भी स्पीड से मारा है टाइपिंग उसमें से एक एक स्पीड कम होने लगता है। जैसे 38 का स्पीड हम लोग मान रहे हैं 38 का, तो यहाँ से क्या होगा एक एक स्पीड एक एक गलती के लिए कम होगा। तो अगर कोई 20 गलती किया होगा तो उसका स्पीड कितना पर आके रुकता 37 पर, एक स्पीड कम कर देता है इसका, क्योंकि 19 से कितना ज़्यादा गलती किया 1। तो इसका जो अगर नेट स्पीड हम लोग देखें तो 24.5 तो गलती किया है, तो इसका 19 से कितना ज़्यादा गलती किया है 5.5। तो 38 के जो स्पीड हैं इसमें से हम लोग के कितना घटा लेंगे 38 की स्पीड में से 5.5 कितना हो जाएगा 32.5। इसका जो नेट स्पीड जो निकल के आया वो 32.5 निकल के आया, क्योंकि 19 से 5.5 ज़्यादा ये गलती किया है। तो जितना ज़्यादा गलती किया है उतना वो क्या हो जाएगा घट जाएगा, वो इनका वो क्या हो जाएगा घट जाएगा। तो जो इनका इवोल्यूशन जो निकल के आएगा कितना आएगा 32.5। तो इसको क्या किया जाएगा पास कंसिडर किया जाएगा। क्या होगा पास। हालांकि जो रेलवे से जो आया था इनका रिजल्ट उसमें भी क्वालिफाइड लिखा हुआ था और ये पास है। कैसे पास है तो इनका जो टोटल स्पीड आया वो 32.5, पास होने के लिए 30 का स्पीड चाहिए, इसलिए क्या है पास है। आगे हम लोग देखते हैं इनका जो टोटल स्पीड निकल के आया कितना आया 32.5। नेट स्पीड निकल के आया इसका कितना घटाने के बाद कितना में से 38 - 5.5 घटाने के बाद आया है 32.5। क्यों, क्योंकि ये 19 से ज़्यादा गलती किया था। कितना गलती किया था 19 से ज़्यादा, ये 5.5 प्लस 5.5 पे ज़्यादा गलती किया था, इसलिए यहाँ पे माइनस कर दिया। ठीक है, अब बताते हैं कि ओरिजिनल जो कॉपी था जो रेलवे बोर्ड के द्वारा दिया गया था टाइप करने के लिए वो कौन सा था। तो जो वो कॉपी था वो ए वाला था, नीचे जो दिया गया है। ये जो कॉपी दिया गया है ये रेलवे बोर्ड के द्वारा दिया गया था टाइप करने के लिए, यही वो कॉपी है। देख लीजिए आप लोग, बहुत ज़्यादा भारी कॉपी नहीं आता है या हार्ड वर्ड नहीं आता है, नॉर्मल वर्ड ही है इसमें। देख सकते हैं इसमें नॉर्मली नंबर और कोई भी जो सिंबल वगैरह होता है नहीं आता है। आप लोग ज़्यादा परेशान ना हो टाइपिंग के लेकर,
क्योंकि जो भी है वर्ड आप लोग देख सकते हैं कि नॉर्मल वर्ड सभी हैं, बहुत ज़्यादा भारी भरकम या कोई सिंबल वगैरह नंबर वगैरह टाइप करने के लिए नॉर्मली नहीं आता। आगे हम लोग देखते हैं इसमें जो नीचे दिया गया है इनका जो क्या है, इसमें नीचे इंस्ट्रक्शन दिया गया है टाइपिंग का कि टाइपिंग का क्या क्या इंस्ट्रक्शन है। द कैंडिडेट आर रिक्वेस्टेड टू रीड द स्क्रीन ऑन इंस्ट्रक्शन केयरफुली। जो उस टाइम पे आपको मिलेगा स्क्रीन पर इंस्ट्रक्शन को केयरफुली पढ़ लेंगे। इसमें लिखा गया है जो हिंदी वाले होंगे उनको कुरुति देव या मंगल फॉन्ट पर देना होगा। उसका दूसरी और आगे इसका क्या है कि 10 मिनट ड्यूरेशन कितना होगा, 10 मिनट का होगा। 300 वर्ड टाइप करना पड़ता है। 300 वर्ड से क्या होता है कि आपका जो स्पीड है वो कितना का आ जाता है, 30 का आ जाता है। मिनिमम स्पीड 30 पास होने के लिए चाहिए और हिंदी वाले के लिए 25 वर्ड पर मिनट चाहिए मिनिमम पास होने के लिए। बाकी इसमें जो आप देख सकते हैं नीचे इसमें जो है अकॉर्डिंग टोटल नंबर ऑफ मिस्टेक विल बी कैलकुलेटेड। नंबर ऑफ मिस्टेक कैसे होता है, तो फुल मिस्टेक जैसे कि ऊपर हम लोग दिखाया था कि 21 फुल मिस्टेक था प्लस नंबर ऑफ हाफ मिस्टेक बाई 2, तो हाफ मिस्टेक उसमें कितना दिखाया था 7, तो प्लस कितना होगा 7/2। इसीलिए हम लोग कितना बनाए थे इसका 24.5 टोटल मिस्टेक उसका बना था। नंबर ऑफ मिस्टेक टोटल नंबर ऑफ मिस्टेक -5% ऑफ टोटल नंबर ऑफ वर्ड टाइप्स, ये होगा काउंट। द टाइपिंग स्पीड ऑफ कैंडिडेट विल बी वर्कड आउट बाय द फॉलोइंग फार्मूला। किस फार्मूला के, टोटल नंबर ऑफ वर्ड टाइप्स माइनस नंबर ऑफ मिस्टेक मल्टीप्लाई 10/10। तो इनका जो देखा जाए टोटल वर्ड कितना किया था 1900 माइनस इनका नंबर ऑफ मिस्टेक कितना था, तो नंबर ऑफ मिस्टेक का ये है फार्मूला, नंबर ऑफ मिस्टेक -5%। तो टोटल नंबर ऑफ मिस्टेक कितना गया 24.5। इनका 5% कितना बन रहा था 19, तो टोटल जो मिस्टेक किया कितना किया 5.5 ही किया। नंबर ऑफ मिस्टेक इसका निकल के कितना आएगा 5.5। अगर माइनस करेंगे हम लोग 5.5, यहाँ पे अलग देख लेते हैं, 1900 माइनस 5.5 मल्टीप्लाई बाई 10, जो यहाँ से निकल के आ रहा है नंबर ऑफ मिस्टेक मल्टीप्लाई 10 बाई टाइम। टाइम कितना था 10 मिनट, तो यहाँ से इसका निकल के कितना आएगा 55 इसमें से चला जाएगा 1900 में से नंबर मिस्टेक, टोटल आपका जो आएगा 32.5 आपका निकल के, इनका जो नेट स्पीड आएगा इतना ही निकल के आएगा 32.5। बाकी हम लोग आगे देखते हैं। नीचे जो इसमें दिया गया है ये सारे इंस्ट्रक्शन है, आप लोग अच्छा से पढ़ सकते हैं देखें। और जो नीचे गया हाँ काउंटिंग ऑफ स्ट्रोक, ये क्या कौन सा फुल मास्टर में होता है अब कौन सा हाफ मिस्टेक होता है, ये आप लोग देख लेंगे यहाँ पे। जो ये फुल मिस्टेक का है और ये हाफ मिस्टेक का। जो फुल मिस्टेक जो होता है वो कौन कौन सा होता है, ओमिशन। ओमिशन का मतलब क्या है कि दूसरे वर्ड की जगह पर हम दूसरे वर्ड टाइप कर दिए, वर्ड कोई और था और कोई और वर्ड टाइप कर दिए, उसको बोलते हैं ओमिशन। सब्स्टिट्यूशन, अलग अलग वर्ड करना है। ओमिशन का मतलब हो जाएगा वर्ड को छोड़ देना। ओमिशन का मतलब क्या होगा, वर्ड को ही छोड़ दिए हम लोग। जैसे आर था बीच में लेकिन हम लोग इसको क्या किए टाइप नहीं किए, छूट गया, ये क्या हो जाएगा ओमिशन में चला जाएगा। सब्स्टिट्यूशन में हो जाएगा दूसरे वर्ड के बदले दूसरे वर्ड के दबा देना। जैसे कि इन के जगह पर इफ हम लोग अगर टाइप कर दिए ये सब्स्टिट्यूशन में आएगा। एडिशन, कोई वर्ड था नहीं हम लोग अपना से नया जोड़ दिए। स्पेलिंग एरर, पूरा गलत कर देना स्पेलिंग को। रिपीटेशन, एक ही वर्ड को दो दो बार टाइप कर देना, ये सब क्या होगा फुल मिस्टेक। हाफ मिस्टेक में क्या आएगा, स्पेसिंग करना, पंचुएशन मार्क्स जो भी होता है वो पैराग्राफ चेंज कर देना। रॉन्ग कैपिटलाइजेशन, जैसे कि स्मॉल लिखना था कैपिटल लिख दिए, या कैपिटल लिखना था स्मॉल लेटर लिख दिए, तो इसको भी क्या में आएगा हाफ मिस्टेक में आ जाएगा। ट्रांसपोजिशन, सिलेबिफिकेशन, रॉन्गली हाइपेनेशन, हाइफन वगैरह का यूज रॉन्ग कर लेना, ये सब क्या आता है हाफ मिस्टेक में। तो ये आप लोग देख सकते हैं कि ये हाफ मिस्टेक का लिस्ट है, ये फुल मिस्टेक का लिस्ट है। इसमें जो आप लोग का करना है देख सकते हैं कि अब टाइपिंग आप लोग किसी भी तरह करके आपको 30 का स्पीड लाना है। इसमें जो टाइपिंग में होता है स्पीड ज़्यादा मायने नहीं रखता है, इसमें एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा मायने रखेगा इस टाइपिंग में। इसलिए आप लोग मेनली रूप से ध्यान जो दीजिएगा वो टाइपिंग के एक्यूरेसी पे ध्यान दीजिएगा, न कि स्पीड पर। इस बात पर आपको ध्यान रखना है। आगे हम लोग देख सकते हैं जैसे कि ये सब
एक बार आप लोग इसको देख लीजिए। और जो बहुत सारे जो ऐप है या जो आप लोग टाइपिंग मार्ट है वहाँ पे जो एरर का जो काउंट किया जाता है, जैसे कि आपका सोनी में हो गया, सोनी टाइपिंग का, और भी बहुत सारे हैं। तो वहाँ पे जो एरर है आप लोग थोड़ा ध्यान से अपने से काउंट करें खुद से, तो ज़्यादा बेहतरीन रहेगा कि आप सही में पास हो रहा है कि नहीं हो रहा है। क्योंकि वहाँ पे जो फुल मिस्टेक और हाफ मिस्टेक जो है, ये जो बहुत सारे ऐप है जो वहाँ पे फुल मिस्टेक और हाफ मिस्टेक जो है गलत तरीके से वो लोग काउंट करते हैं। आप लोग एक बार खुद से ही उसका इवोल्यूशन करें। कैसे इवोल्यूशन करना है ये तो बता दिए कि कौन सा फुल मिस्टेक में आपको लेना है, कौन सा हाफ मिस्टेक में लेना है। इस तरीक़ा से आप लोग खुद से करें और इसको आगे से सुधारें इस टाइपिंग को। थैंक्स।